इंडिया आज तक आपकी आवाज। मैं हूं सिद्रा और आप देख रहे हैं इंडिया आज तक लाइव टीवी। तो चलते हैं ताजा खबरों की ओर। जिला संबल थाना हयातनगर क्षेत्र नगर ग्राम धावाबली कोरोना वायरस का सर्वे घर घर जाकर बुखार खांसी व सांस की दिक्कत संबंधी में जानकारी ली गई। मास्टर ताहिर आशा शाहाना शाही का आशकिरा ग्राम प्रधान अफसरी बेगम आंगनवाड़ी आजरा परवीन प्रभारी विद्यालय शाहबाजपुर मोहम्मद जीशान विद्यालय सैफ खां सराय फरीदा खानम जूनियर हाई स्कूल सैफ खां सराय असमत आरा आलोक बेबी तबस्सुम रिपोर्टर वसीम खान संबल। वो कुछ बातचीत करते रहो, मूवी बन रही है भाई।